हेलो फ्रेंड, नमस्कार दोस्तों। स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल मेडिकल हेल्थ में। जी हाँ दोस्तों, आज हम बात करेंगे वेटोरलिन। जी हाँ दोस्तों, वेटोरलिन सिरप के बारे में। यह सिरप हमारे लिए किस प्रकार उपयोगी होती है और क्या इसके साइड इफेक्ट होते हैं। जी हाँ दोस्तों, 150 ml की दवा होती है और ये दवा जैसे दमा, सीओपीडी, ब्रोंकाइटिस, सांस में दिक्कत हो जाती है या बच्चों में अस्थमा या ब्रोंकाइटिस जैसी समस्या हो जाती है, तो इन सारी समस्याओं में इस सिरप का उपयोग करते हैं। यानी सांस की कोई दिक्कत हो जाती है, दमा, खांसी ऐसी समस्या हो जाती है, तो इस सिरप का उपयोग हम करते हैं दोस्तों। बात करते हैं दोस्तों इसके साइड इफेक्ट की, तो सिर दर्द होना, कमर दर्द होना, चक्कर आना, उल्टी होना, ये इसके कॉमन साइड इफेक्ट होते हैं। अगर ऐसी कोई भी समस्या है तो आप तुरंत डॉक्टर के पास जाकर उनसे मिल सकते हैं दोस्तों। और ये दवा आपको डॉक्टर की सलाह से लेना है, बिना सलाह से दवाई नहीं ले। आपको आसानी से हर मेडिकल स्टोर पर दवा मिल जाएगी। तो दोस्तों, आपको हमारी बताई हुई जानकारी कैसे लगी हमें कमेंट करके बताइए, और उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। थैंक यू सो मच।